बनता है हमसे क्या बना। तोड़ो उसको। देखो बाहर का मौसम, इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है। ये देखो, ये अभी दीदी की वीडियोस बनाने बाकी हैं बारिश में। देखो बारिश के मज़े ले रहे हैं लोग। मैं आपको दिखाती हूँ मेरी दीदी कर क्या रही है। देखो मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखो बन गया। बन गया। थोड़ा तेज कर लो गैस अगर और होता अरे है। वो तेरे इतना काला ही हो जाएगा। नहीं और अच्छा क्रंची क्रंची बनेगा। बनता है हमसे क्या बना। तोड़ो उसको। हेलो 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 गाइस, वेलकम टू आवर ब्लॉग। ये हम मिड से बोल रहे हैं, बीच से। और मेरी दीदी से बन नहीं रहा है लेकिन तो भी कोशिश कर रही है। कोशिश जारी है हमारी। हाँ कोशिश है। और हम सोचे कि ये बना ही रहे हैं, उसके साथ हम चाय भी बनाए, तो हाँ हमारी चाय बन रही है। दीदी बना रही है चाय। ये चाय हमारी बन रही है। दीदी का चाय और मेरा कटलेट। क्यों दीदी? नहीं दोनों का कंट्रीब्यूशन है, ऐसा नहीं थोड़ा है। थोड़ा है। थोड़ा थोड़ा है। देखो दीदी बना रही है। और मैं आपको बाहर का मौसम दिखाती हूँ। दीदी इसको आप करो, मैं तो मौसम दिखाती हूँ। यो गाइस यो यो बना रही थी क्या वो तो बताएगी। हम लोग बना रहे हैं कटलेट। और बारिश हो रही है बाहर। और बाहर बारिश हो रही है तेजी के साथ। एकदम ज़्यादा। और हमको नहीं पता है कब हमारी लाइट गोल हो जाए। हो गया? अभी थोड़ा और हो नहीं काला हो जाएगा। जाए। निकाल दो और डाल दिया। किसी के लिए नहीं बचाएंगे, अपन दोनों खा खत्म कर देंगे। रख देंगे। नहीं फिर रखेंगे नहीं, फिर पेस्ट रखना पड़ेगा। मैं चाय ना रख दूँ। रख दो चाय, आप चाय रखो, नहीं रख दो। अब हम बनाने जा रहे हैं क्या चाय। चाय में यार चाय बंद कर दो। आप पता है क्या करो, भाई साहब इधर हमारी चाय बन रही है और ये बन चुका है। और बाहर बहुत तेज के साथ बारिश हो रही है। बारिश बारिश बारिश। ये चाय किटी। सिंपैथी उसको मिली क्योंकि उसका गलत हुआ है, इसलिए सिंपैथी मिली। क्योंकि उसने आदि बोला कि मेरा इससे पहले कभी भी अफेयर नहीं था, मेकअप मतलब फिर एक जगह जो स्लिप है उसमें बोल रही है बॉडी काउंट तो लोगों ने उस बात के लिए भी ट्रोल किया कि ये क्या है, मतलब आप सच क्या है झूठ क्या है। बेसिकली उसका ये बोलने का मतलब है कि मैं इमोशनली किसी से अटैच नहीं थी। बॉडी काउंट दो होना मतलब कि आप इमोशनली किसी से अटैच हो फील। I just want to say I really like Joshua. Try a pizza. And I think he likes me too, you know? So I just want to spend more time with